हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। इस वीडियो में बात करेंगे जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट, और ये था आपका दिल्ली कोर्ट की तरफ से रिक्रूटमेंट। ठीक है, यहाँ पर आपका रोल नंबर वाइज कंप्लीट रिजल्ट दे रखा है स्टेज 3 का, जिसमें आपकी इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट हुई थी 19, 20, 26 और 27 मार्च को ऑफ जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट एंड रिस्टोरर ओपन एग्जामिनेशन 2020। मतलब ये एडवर्टीजमेंट है 20। यहाँ पर आपको सभी चीज़ें मिलेंगी, ना केवल वो जो मतलब सिर्फ टाइपिंग टेस्ट में पास हुए, बल्कि वो लोग भी जिनका टाइपिंग टेस्ट आया था लेकिन देने नहीं गए सम रीजंस या सम सर्कमस्टेंसेस के कारण। तो यहाँ पे देखिए, आपको सीरियल नंबर, मीन्स का रोल नंबर, आपका फॉर्म नंबर, आपका नेम, आपके फादर का नेम, कैटेगरी, आपकी डेट ऑफ बर्थ और डिसेबिलिटी, आप डिसेबल हो या नहीं हो, एक्स सर्विसमैन हो। उसके बाद टोटल वर्ड कितने टाइप किए 10 मिनट में। उसके बाद स्पीड कितनी रही आपकी, मिनिमम रिक्वायरमेंट 35 थी यहाँ पे। और उसके बाद नंबर ऑफ मिस्टेक आपकी कितनी रही जो कमिटेड की एक कैंडिडेट ने। उसके बाद नंबर ऑफ प्रीमिजिबल mistake, that is the 3% of total word type, round of 0.5 in case of 0.1 और से 0.49। ठीक है, उसके बाद आपका रिमार्क्स दे रखा है कि आप पास हुए या फेल हुए, ऐसे आपको चेक करना है। इसमें उन लोगों का भी है जो टाइपिंग टेस्ट देने ही नहीं गए, ठीक है, जिनका प्री मेंस क्लियर हो गया था लेकिन स्किल टेस्ट देने नहीं गए, तो उन सब की आपकी डिटेल यहाँ पे देखने को मिलेगी आपको। ये टोटल यहाँ पे मैं बात करूँ तो कितने पेजेस हैं भाई, 62 पेजेस का आपको यहाँ पे क्या मिलेगा, ये पीडीएफ मिलेगा। द कैंडिडेट हु हैव पास द अबव स्टेज 3, जिनका क्लियर हुआ है इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट जो कि 19 से लेकर 27 तक हुआ था, उनको बुलाया जाएगा स्टेज 4 के लिए, दैट इज़ द इंटरव्यू रहेगा। और इंटरव्यू आपको शॉर्टली इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, जून जुलाई 2022 में हो सकता है, तो रेगुलरली आपको वेबसाइट को चेक करना है। सो ऑल ऑफ यू गाइज वेरी वेरी कॉन्ग्रेचुलेशन जिनका 3rd स्टेज क्लियर हुआ है, और अब आपका होगा लास्ट स्टेज इंटरव्यू। एंड आफ्टर दैट यहाँ पे वो आपको बता देंगे जून जुलाई में जब भी इंटरव्यू होगा, दे विल इन्फॉर्म यू थ्रू द ऑफिशियल नोटिफिकेशन, सो यू कैन चेक एंड आपको पता भी चल जाएगा कि कब तक आपका इंटरव्यू होना है। सो गाइज, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर एंड प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल। थैंक यू।